अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं आप सब। उम्मीद है सब ठीक होंगे। हमारे यहाँ पे स्नो स्टॉर्म आया हुआ है बहुत ज़्यादा। बच्चों को स्नो से खेलना था, हमने कहा चलो क्यों ना आप लोगों को भी दिखाया जाए। बहुत ज़्यादा स्नो स्टॉर्म है, अभी मज़ीद शुरू होगा। यहाँ पे अभी इस टाइम राइट नाउ 5 इंच पड़ी है और कह रहे हैं कि 10 इंच तक पड़ेगी। मेरे बच्चे तो बहुत इंजॉय कर रहे हैं क्योंकि हमारे लिए यहाँ पे फुल स्नो है। जहाँ से मैं आई हूँ वहाँ पे स्नो पड़ती ही नहीं है, तो लेकिन बहुत अच्छा वेदर है। तो होप जो जो देखने होंगे उनके भी वहाँ इस टाइम स्नो पड़ी होगी। तो क्या कहते हैं, इट्स नॉट कोल्ड लेकिन ये बहुत अच्छा है, बस स्नो से ज़्यादा हो रहा है। तो आपको मेरी